अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर की सेटिंग के बारे में जानना चाहेंगे कि इसको ऑपरेट कैसे किया जाता है, थर्मोस्टेट इसका कैसे ऑपरेट किया जाता है। ये है चैंगहोंग रूबा चैंगहोंग रूबा का डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर 338P। लेकिन कोई भी मॉडल हो, उसका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो सभी का सेम होता है। तो इसका मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूँ। इसमें ये जो लाइट्स स्टेबल आपको नज़र आ रही होंगी, तो इसमें -18 पे अभी ये रखा हुआ है इसको, यानी कि -18 इसका फ्रीजिंग और रेफ्रिजरेशन जो थर्मोस्टेट की सेटिंग है वो -18 पे रखी हुई है। और इस वक्त ये लॉक का बटन भी है, लॉक इसका लगा हुआ है। हम ओके के ऊपर इसको 5 सेकंड के लिए दबा के रखेंगे तो ये लॉक ऑन हो जाएगा। 1 2 3 4 5। ये देखें, लॉक जो है ना वो ऑन हो गया, सॉरी ऑफ़ हो गया। तो अब हम जो है ना इसकी सेटिंग को जो है ना वो छेड़छाड़ कर सकते हैं। जैसे फंक्शंस पे हम क्लिक करते हैं तो देखें फास्ट फ्रीजिंग आ गया, और उसके बाद फास्ट कूलिंग हो गया। फिर आ जाते हैं वोकेशन मोड पे, उसके बाद आ जाता है स्मार्ट मोड। तो स्पेशली जो है ना मैं तो आपको रेकमेंड करूँगा, जैसे हम स्मार्ट मोड पे आया उसको ओके दबाया, मैं आप लोगों को रेकमेंड करूँगा कि आप इसको स्मार्ट मोड पे जो है ना वो चलाया करें, ताकि ये स्मार्ट मोड पे क्या होता है कि सारी चीज़ें ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेता है। जितना यानी कि अंदर आप इसमें सामान रखेंगे उस हिसाब से ये बेहतर कूलिंग करेगा, और जो इन्वायरमेंटल जो इसका टेम्परेचर होगा उस हिसाब से। अगर आप ऐसा नहीं रखना चाह रहे, अगर आप इसको मसलन ये करना चाह रहे हैं, टेम्परेचर एडजस्टमेंट अपने हाथ से करना चाह रहे हैं। अभी ये ब्लिंक कर रहा है, इसके ऊपर जैसे मैंने दबाया, ये देखें टेम्परेचर ब्लिंक कर रहा है। ये कह रहा है कि ऊपर वाले का अब हम इसको अगर टेम्परेचर रखना चाहते हैं, ऊपर वाले का टेम्परेचर अब -1 आ गया, आपने कहाँ पे रखना है -2। उसके बाद हमने इसके ऊपर करना है, ये देखें -3 पे जा रहा है, 4 पे जा रहा है, 5 पे आ रहा है। जहाँ पे आपने सेट करना है वहाँ पे जैसे रख के, मसलन ये 7 पे है, ओके का बटन दबा देना। ये 7 पे आ गया। नीचे वाला जो खाना है जो रेफ्रिजरेटर का, वो अगर कम पेश करना है तो नीचे वाला ब्लैंक करें फिर करते हैं, और फिर से हम ऊपर वाले को देखते हैं। इस पर मैं जैसे क्लिक करूँगा तो ये देखें -32 है। इसको आप कम पेश करना चाहें तो इसको भी आप इसी तरह यानी कि एडजस्ट कर सकते हैं ईज़िली। तो अभी मैं आपको रेकमेंड करूँगा आप स्मार्ट को यूज़ करें फंक्शन को, या फास्ट फ्रीजिंग को यूज़ करें। ये जो फास्ट फ्रीजिंग है ये भी जब आपको यानी कि नीड ज़्यादा हो बर्फ़ की, जल्दी बर्फ़ जमाए, तो फिर आप इसको फंक्शन को क्लिक करें, फास्ट फ्रीजिंग पे आए, आप इसको ओके कर दें। अब ये फास्ट फ्रीजिंग के ऊपर है, सबसे ज़्यादा कूलिंग यानी कि करेगा। ये पाकिस्तान का वाहिद फ्रिज है जो -32 पे जाता है, वरना -16 से नीचे कोई भी फ्रिज जो है ना वो नहीं जाता। बहुत ही माशाल्लाह ज़बरदस्त फ्रिज है। और दोस्तों, आप मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रिव्यू कैसा लगा, सेटिंग्स आपको समझ में आई या नहीं आई, इसमें कोई एरर है या और कोई चीज़ आपको नीड है। तो मेरा नंबर आप नीचे में डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर जिसको लॉक करना हो तो एंड में आप इसको 5 सेकंड के लिए दबा के रखेंगे तो ये लॉक भी हो जाएगा। ये देखें, अब ये लॉक हो गया। इसको दोबारा, अब ये सेटिंग्स कोई भी यानी कि आप इसको छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं इस तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। किसी भी चीज़ की इलेक्ट्रॉनिक्स, होम अप्लाइंसेस के बारे में कोई नॉलेज चाहिए आपको, तो मुझसे आप रब्ता कर सकते हैं। न्यू अल नूर इलेक्ट्रॉनिक्स, मखली ठट्टा पे हूँ मैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।